हेलो, वेलकम टू द कोर्स ऑन माइक्रोवेव इंजीनियरिंग। डियर स्टूडेंट्स, इन द लास्ट वीडियो लेक्चर वी हैव डिस्कस अबाउट लिमिटेशंस ऑफ कन्वेंशनल ट्यूब एट माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसी। वी हैव ऑल्सो डिस्कस अबाउट कंसेप्ट ऑफ वेलोसिटी मॉड्यूलेशन विच इज द की प्रिंसिपल इन क्लाइस्ट्रॉन ट्यूब। नाउ टूडे we will going to discuss about the klystron tube. So basically the klystron tube is a vacuum tube that can be operated either as an oscillator or as an amplifier at microwave frequency. मतलब klystron tube को हम microwave signal का amplification के लिए भी use कर सकते हैं और microwave signal को generate करने के लिए भी use कर सकते हैं। एंड बेसिकली दी क्लाइस्ट्रॉन्स आर कैरेक्टराइज बाय हाई पावर, लार्ज साइज, हाई स्टेबिलिटी, हाई गेन एंड हाई ऑपरेटिंग वोल्टेज। एंड बेसिकली एज आई मेंशन इन अवर प्रीवियस लेक्चर, क्लाइस्ट्रॉन्स आर बेसिकली लीनियर ट्यूब्स एंड दे आर नोन एज अ ओ ट्यूब टाइप। नाउ इफ यू लुक एट दी टाइप्स ऑफ क्लाइस्ट्रॉन और क्लासिफिकेशन ऑफ क्लाइस्ट्रॉन, देन वी हैव टू टाइप्स ऑफ क्लाइस्ट्रॉन कन्फिगरेशन। वन इज मल्टी केविटी क्लाइस्ट्रॉन, अनदर इज रिफ्लेक्स क्लाइस्ट्रॉन। दिस मल्टी केविटी क्लाइस्ट्रॉन इज बेसिकली यूज्ड एज अ लो पावर माइक्रोवेव एम्पलीफायर। मीन्स इफ यू वुड लाइक टू एम्पलीफाई द माइक्रोवेव सिग्नल, द मल्टी केविटी क्लाइस्ट्रॉन इज यूज्ड, वेयर रिफ्लेक्स क्लाइस्ट्रॉन इज यूज्ड एज अ माइक्रोवेव ऑसिलेटर, लो पावर माइक्रोवेव ऑसिलेटर। It means if you would like to generate the microwave energy or signal, we have to use the reflex klystron. Again, in multi-cavity klystron, there are two types. One is 2-cavity klystron, another is 3-cavity klystron. In our course, we will discuss about 2-cavity klystron and reflex klystron. So, in today's class, we will going to discuss about 2-cavity klystron. So, let's start with the 2-cavity klystron. So basically, as I mentioned in our previous slide, a 2-cavity klystron is used as a microwave amplifier. Okay, and which is based on the principle of velocity modulation and current modulation. Very important. Okay, so this 2-cavity klystron is basically works on the principle of velocity modulation and current modulation. So we already discussed about this velocity modulation, and this current modulation is new point for you, but by the end of this lecture this concept is also clear to you. And this 2-cavity klystron is basically linear beam tube. This figure shows the construction of 2-cavity klystron. So as it is a 2-cavity, from the name itself we can say it is a 2-cavity. It means that it consists of 2-cavity. One is the buncher cavity, so this is your buncher cavity, and another is catcher cavity. So in 2-cavity klystron we have two types of cavity. One is the buncher cavity, another is catcher cavity. बराबर है, तो नाम से पता चलता है buncher cavity मतलब the bunching of electron is taken place at this point, and catcher cavity मतलब जो भी bunched electron हुआ है buncher electron से उसको ये catch करेगा. That is a catcher cavity. Okay, so it consists of 2-cavity. One is buncher cavity, another is catcher cavity. Here you can see this is the electron gun which emits the electron. Correct? Okay, and the space between buncher cavity and catcher cavity is basically known as a drift space. इसको हम बोलते हैं drift space. Correct? So the space between buncher cavity and catcher cavity is basically known as a drift space. Okay, so this is your drift space. This is our drift space. Correct? And here there is a collector which collect the electron beam which is generated by this cathode or electron gun. And we are feeding the microwave input which we will going to amplify. जो सिग्नल को हमें एम्पलीफाई करना है उसको हम बंचर केविटी में देंगे, और वी विल टेक द एम्पलीफाइड माइक्रोवेव आउटपुट फ्रॉम दिस कैचर केविटी। करेक्ट?
Okay, so this is the overview of the construction of this 2 cavity klystron. Okay, so basically this, as I mentioned, the electrons are emitted by the cathode and collector by the collector. Ye collector usko collect kar dega. Two cavities are present, namely Buncher cavity and Kecher cavity. The cavity which is close to the cathode is known as a Buncher cavity, which is close to the cathode, which is known as a Buncher cavity, and which velocity modulates the electron beam. मतलब वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन का बंच करेगा, इट बंच द इलेक्ट्रॉन. और ये इलेक्ट्रॉन का बंचिंग कैसे होगा, बाय द प्रोसेस ऑफ वेलोसिटी मॉड्यूलेशन, बाय द प्रोसेस ऑफ वेलोसिटी मॉड्यूलेशन. ओके, एंड अदर केविटी इज नॉन एज अ कैचर केविटी और आउटपुट केविटी, एंड इट कैच द एनर्जी फ्रॉम द बंच्ड इलेक्ट्रॉन. जो बंचर केविटी ने जो इलेक्ट्रॉन का बंच किया है उससे ये कैचर केविटी एनर्जी कैच करेगा, करेक्ट. ओके, एंड ड्रिफ्ट स्पेस इज द स्पेस बिटवीन टू केविटीज वेयर आरएफ सिग्नल एंड इलेक्ट्रॉन इंटरेक्शन टेकन प्लेस. ओके, मतलब ये ड्रिफ्ट स्पेस जो है वो दो केविटी के बीच का स्पेस है जहां पे इलेक्ट्रॉन बीम एंड जो आरएफ इनपुट सिग्नल है दोनों के बीच में इंटरेक्शन होता है. एंड वेलोसिटी मॉड्यूलेशन इज बेसिकली टेकन प्लेस इन द बंचर केविटी एंड करंट मॉड्यूलेशन इज टेकन प्लेस इन द कैचर केविटी. सो यहां पे वेलोसिटी मॉड्यूलेशन होगा बंचर केविटी में, कैचर केविटी में करंट मॉड्यूलेशन होगा, करेक्ट. अब ये जो टू केविटी क्लाइस्ट्रॉन का जो वर्किंग है वो पूरा वेलोसिटी मॉड्यूलेशन पे है. मतलब हमें क्या करना है पहले कि ये जो इलेक्ट्रॉन बीम यहां से जो जनरेट होता है वो सबको हमें बंच बनाना है. क्या बनाना है, बंच बनाना है, बंच करना है उसका. तो सपोज मान लो कि यहां से इलेक्ट्रॉन एमिट होते हैं, करेक्ट. तो सब इलेक्ट्रॉन साथ में तो इमिट नहीं होंगे, कुछ इलेक्ट्रॉन पहले जनरेट हुए होंगे, कुछ इलेक्ट्रॉन लेट जनरेट हुए होंगे. वो सबका हमें क्या करना है, बंच करना है. जो इलेक्ट्रॉन पहले जनरेट हुए हैं और जो इलेक्ट्रॉन बाद में जनरेट हुए हैं वो सबका हमें क्या करना है, बंच करना है. एंड देन बंचिंग ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स कैन बी डन बाय द वेलोसिटी मॉड्यूलेशन बाय दिस बंचर केविटी. तो वो कैसे होगा वो आपको मैं समझाता हूं. दैट कैन बी अंडरस्टूड बाय दिस एप्पल गेट डायग्राम. सो बंचिंग प्रोसेस ऑफ द इलेक्ट्रॉन इन टू केविटी क्लाइस्ट्रॉन कैन बी अंडरस्टूड बाय दिस एप्पल गेट डायग्राम. तो ये जो सिग्नल है हमारा, ये जो साइन वेव आपको दिख रहा है रेड कलर का, दैट इज अवर माइक्रोवेव इनपुट सिग्नल एट द बंचर केविटी. ओके, करेक्ट. और ये जो टाइम इंस्टेंट टीबी है यहां पे मेंशन है वो रेफरेंस टाइम इंस्टेंट है, रेफरेंस टाइम इंस्टेंट, करेक्ट. और ये टाइम इंस्टेंट टीए है वो कोई अर्लियर टाइम है जहां पे अर्ली इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हुए थे, और ये लेट टाइम है, टीसी इज द लेट टाइम वेयर द इलेक्ट्रॉन लेट इलेक्ट्रॉन्स आर इमिटेड, करेक्ट. तो आप देख सकते हो यहां पे जो इलेक्ट्रॉन हमें इलेक्ट्रॉन का बंचिंग करना है, मतलब जो लेट इलेक्ट्रॉन है और जो अर्ली इलेक्ट्रॉन है और जो रेफरेंस इलेक्ट्रॉन, कोई टाइम इंस्टेंट रेफरेंस टाइम पे जो इलेक्ट्रॉन जनरेट हुए ये सबका हमें बंच करना है. तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो इलेक्ट्रॉन अर्ली मतलब पहले जनरेट हुए, पहले मतलब एट अर्ली टाइम पे जो जनरेट हुए उसको हमें स्लो डाउन करना पड़ेगा. कोई एक पॉइंट पे हमें उसका बंचिंग करना है, ये पॉइंट पे सपोज मुझे बंचिंग करना है, दिस इज बंचिंग सेंटर. तो जल्दी इलेक्ट्रॉन जो प्रोड्यूस हुए उसको हमें स्लो डाउन करना पड़ेगा, और जो लेट इलेक्ट्रॉन है उसकी वेलोसिटी को इंक्रीज करना पड़ेगा, बिकॉज उसको भगाना है हमें क्योंकि वो लेट जनरेट हुए, करेक्ट. सो हमें क्या करना है, यहां पे जो लेट इलेक्ट्रॉन है उसकी वेलोसिटी को रिड्यूस करना है, और जो अर्ली इलेक्ट्रॉन पहले टाइम पे जो जनरेट हुए उसको हमें स्लो डाउन करना है, बराबर है. तो यहां पे रेफरेंस इलेक्ट्रॉन, ये टीबी टाइम पे जो इलेक्ट्रॉन है उसको मैं बोल दू रेफरेंस इलेक्ट्रॉन, इसको डिनोट करता हूं मैं ER से, एंड लेट से ER इज मूविंग विथ सम वेलोसिटी V इज इक्वल टू V0, रेफरेंस वेलोसिटी, बराबर है. ओके, और जो लेट इलेक्ट्रॉन है उसको हम डिनोट करते हैं लेट से EL से, और जो अर्ली इलेक्ट्रॉन है उसको मैं डिनोट करता हूं EE से. E डिनोट द अर्ली इलेक्ट्रॉन, EL मतलब लेट इलेक्ट्रॉन, एंड ER मतलब रेफरेंस इलेक्ट्रॉन. अब जो अर्ली इलेक्ट्रॉन है उसको हमें क्या करना है, उसको हमें स्लो डाउन करना है, मतलब उसकी वेलोसिटी को रिड्यूस करना है. सो आप देख सकते हो दिस स्लो इलेक्ट्रॉन विल एनकाउंटर द नेगेटिव हाफ साइकिल ऑफ द इनपुट सिग्नल, आरएफ सिग्नल का वो नेगेटिव हाफ साइकिल उसको एनकाउंटर होगा. सो व्हाट विल हैपन व्हेन द अर्ली इलेक्ट्रॉन एनकाउंटर्स द नेगेटिव हाफ साइकिल ऑफ द इनपुट आरएफ सिग्नल,
दे विल बी स्लो डाउन बिकॉज ऑफ द रिपल्शन. यहाँ पे नेगेटिव वोल्टेज और इलेक्ट्रॉन भी नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है. सो नेगेटिव सिमिलर पोलारिटी और सिमिलर चार्ज पार्टिकल मतलब दे विल बी रिपल्ड. तो ये इलेक्ट्रॉन जो अर्ली इलेक्ट्रॉन है उसकी वेलोसिटी रिड्यूस होगी बिकॉज दे विल बी रिपल्ड, दे विल बी डी एक्सिलरेटेड. तो उसकी वेलोसिटी मतलब वो रेफरेंस वेलोसिटी से कम वेलोसिटी से वो ट्रेवल करेंगे. जो लेट इलेक्ट्रॉन है दे विल एक्सपीरियंस द पॉजिटिव वोल्टेज ऑफ द इनपुट आरएफ सिग्नल. सो ये जब पॉजिटिव पोटेंशियल एनकाउंटर करेंगे एट द ग्रिड ऑफ दिस बंचर केविटी, तो बट ऑब्वियस दे विल बी एक्सिलरेटेड बिकॉज ऑफ द पॉजिटिव पोटेंशियल एंड दिस लेट इलेक्ट्रॉन्स विल ट्रेवल विद द लार्जर मतलब हाई वेलोसिटी ग्रेटर देन रेफरेंस वेलोसिटी वी जीरो. सो अल्टीमेटली क्या हुआ बंचर केविटी में, बंचर केविटी में क्या हुआ कि यहां पे ये जो ग्रिड है बंचर केविटी की वहां पे जो माइक्रो इनपुट सिग्नल दिया है ओके तो उसका जब पॉजिटिव पार्ट हाफ होगा उस टाइम पे जो हमारे लेट इलेक्ट्रॉन है दे विल बी एक्सिलरेटेड और जो अर्ली इलेक्ट्रॉन है दे विल एक्सपीरियंस द नेगेटिव हाफ साइकिल ऑफ द इनपुट ओके. सो व्हाट विल हैपन दे विल बी डी एक्सिलरेटेड, दे विल बी स्लो डाउन करेक्ट. एंड जो रेफरेंस इलेक्ट्रॉन दे विल नॉट गोइंग टू एक्सपीरियंस एनी वोल्टेज, इट विल एक्सपेंड द वोल्टेज वी इज इक्वल टू जीरो. सो दे विल बी मूविंग विद द रेफरेंस वेलोसिटी वी जीरो. सो अल्टीमेटली ये जो इलेक्ट्रॉन का हमने वेलोसिटी चेंज किया एंड दिस प्रोसेस इज नोन एज अ वेलोसिटी मॉड्यूलेशन एंड बिकॉज ऑफ दिस वेलोसिटी मॉड्यूलेशन द इलेक्ट्रॉन्स एट सर्टेन पॉइंट विल बंच टूगेदर. क्योंकि लेट इलेक्ट्रॉन एक्सिलेट हुए और अर्ली इलेक्ट्रॉन को हमने स्लो डाउन किया. सो ये सब इलेक्ट्रॉन रेफरेंस इलेक्ट्रॉन अर्ली इलेक्ट्रॉन लेट इलेक्ट्रॉन दे विल बंच टूगेदर एट वन पॉइंट करेक्ट. समझ में आ गया ओके. इन दिस वे द इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन बंचिंग प्रोसेस कैन बी टेकन प्लेस इनसाइड दिस क्लाइस्ट्रॉन ट्यूब बाय यूज ऑफ द वेलोसिटी मॉड्यूलेशन करेक्ट. तो ये प्रोसेस को मैं सेपरेटली आपको ये फिगर से समझ में आ जाएगा. तो यहां पे देख सकते हो कि ये इलेक्ट्रॉन का बीम कैथोड जनरेट कर रहा है और यहां पे सपोज मान लो कि नेगेटिव हाफ ऑफ द आरएफ सिग्नल इज प्रेजेंट है. ये जो केविटी है बंचर केविटी उसकी ग्रिड पे नेगेटिव हाफ ऑफ द आरएफ सिग्नल इज प्रोवाइडेड एज अ इनपुट टू द बंचर केविटी, देन द मूविंग इलेक्ट्रॉन एक्सपीरियंस द रिपल्सिव फोर्स ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ नेगेटिव चार्ज ओके एट द एंटरिंग प्लेट ऑफ द बंचर केविटी. सो द बिकॉज ऑफ द ऑपोजिशन ऑफर्ड बाय दिस नेगेटिव फील्ड द मूविंग वेलोसिटी ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स विल गेट रिड्यूस. बराबर है, मतलब जो अर्ली इलेक्ट्रॉन है उसकी वेलोसिटी रिड्यूस होगी. सिमिलरली व्हेन पॉजिटिव हाफ ऑफ द आरएफ सिग्नल इज प्रोवाइडेड एट द दिस केविटी, देन ड्यू टू द अट्रैक्टिव फोर्स ऑफ दिस पॉजिटिव सप्लाई द इलेक्ट्रॉन विल बी एक्सिलरेटेड एंड दिस विल लीड टू द इंक्रीज इन द वेलोसिटी ऑफ द मूविंग इलेक्ट्रॉन्स करेक्ट. सो अल्टीमेटली ये दोनों इफेक्ट को हम कंबाइन करें देन कंबाइनली इफ यू कंसिडर द बोथ द केसेज देन द इलेक्ट्रॉन्स दैट वेर इमिटेड अर्लियर बाय द गन, जो इलेक्ट्रॉन गन से पहले जनरेट हुए दे विल बी डी एक्सिलरेटेड, उसकी वेलोसिटी कम हुई, वाइल द इलेक्ट्रॉन विच इमिटेड लेटर दे विल बी एक्सिलरेटेड. दस ऑल इलेक्ट्रॉन वाइल मूविंग विद द डिफरेंट वेलोसिटी गेट बंच्ड इन द ड्रिफ्ट स्पेस, ड्रिफ्ट में वो बंच हो जाएंगे. एंड द प्रोसेस ऑफ चेंज इन द वेलोसिटी ऑफ द इलेक्ट्रॉन इन अकॉर्डेंस विद द साइनोसोइडल इनपुट वोल्टेज अप्लाइड इज बेसिकली नोन एज अ वेलोसिटी मॉड्यूलेशन ऑफ द इलेक्ट्रॉन बीम ओके. तो ये वेलोसिटी को जो हम चेंज करें उसको हम बोलते हैं वेलोसिटी मॉड्यूलेशन. वंस द फॉर्मेशन ऑफ द बंच हैज स्टार्टेड दिस बंच ट्रेवल टूवर्ड द कैचर केविटी ओके. बंचिज हो जाने के बाद ये बंच कहां पे ट्रेवल करेगा टूवर्ड द कैचर केविटी ओके. एंड दिस बंच ऑफ द इलेक्ट्रॉन व्हेन पासिस थ्रू द केविटी कैचर केविटी इट विल इंड्यूस साइनोसोइडल ऑसिलेशन ओके. वो कैचर केविटी में साइनोसोइडल ऑसिलेशन प्रोड्यूस करेगा, मतलब जब बंच ऑफ इलेक्ट्रॉन ये कैचर केविटी से पास होगा इट विल प्रोड्यूस साइनोसोइडल ऑसिलेशन इन दिस कैचर केविटी करेक्ट ओके. एंड द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस ऑसिलेशन, जो ऑसिलेशन साइनोसोइडल प्रोड्यूस हुआ कैचर केविटी में, द मैग्नीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन डिपेंड्स ऑन द बंचिंग टेकन प्लेस, अमाउंट ऑफ बंचिंग टेकन प्लेस, मतलब बंचिंग अगर ज्यादा हुआ होगा इलेक्ट्रॉन का तो बट ऑब्वियस द मैग्नीट्यूड ऑफ द ऑसिलेशन विल बी मोर, अगर कम हुआ होगा तो मैग्नीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन विल बी लेस और लोअर करेक्ट ओके. तो ये हो गई बात हमारी
वेलोसिटी मॉड्यूलेशन एंड बंचिंग ऑफ द इलेक्ट्रॉन. अब ये करंट मॉड्यूलेशन क्या है वो डिस्कस कर लेते हैं. तो व्हेन द पल्सेटिंग स्ट्रीम ऑफ इलेक्ट्रॉन पास थ्रू द कैचर केविटी इट विल एक्साइट द ऑसिलेशन साइनोसोइडल ऑसिलेशन इन आउटपुट केविटी विच इज कॉल्ड एज अ कैचर केविटी. मतलब ये पल्सेटिंग स्ट्रीम है जो बंच ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो जब ये कैचर कैविटी से पास होगा देन इट विल इंड्यूस दिस कैविटी इज अ रेजोनेंट कैविटी सो इट विल इंड्यूस द ऑसिलेशन इन दिस कैचर कैविटी करेक्ट ओके. एंड द डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन रीचिंग एट द कैचर कैविटी वेरी साइक्लिकली विद द टाइम. मतलब जो इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी है जो यहां पे कैचर कैविटी पे पहुंच रही है वो टाइम के साथ साइक्लिकली वेरी होगा और उसको हम बोलते हैं करंट मॉड्यूलेशन करेक्ट. एंड दिस प्रोसेस इज बेसिकली नोन एज अ करंट मॉड्यूलेशन. सो डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन विच इज रीचिंग एट द कैचर कैविटी वेरी साइक्लिकली विद द टाइम. वो टाइम के साथ साइक्लिकली वेरी हो रहा है उसको हम बोलते हैं करंट मॉड्यूलेशन. एंड वन इंपॉर्टेंट पॉइंट टू नोट हियर द ड्रिफ्ट स्पेस कन्वर्ट वेलोसिटी मॉड्यूलेशन इनटू करंट मॉड्यूलेशन. मतलब ड्रिफ्ट स्पेस क्या है बेसिकली बंचर केविटी एंड कैचर केविटी बीच का स्पेस. बंचर केविटी ने क्या किया वेलोसिटी मॉड्यूलेशन किया और कैचर केविटी में क्या होता है करंट मॉड्यूलेशन होता है करेक्ट. सो हम बोल सकते हैं कि ड्रिफ्ट स्पेस कन्वर्टेड वेलोसिटी मॉड्यूलेशन इनटू करंट मॉड्यूलेशन. एंड वी आर गेटिंग साइनोसोइडल जो ऑसिलेशन यहां पे मतलब जनरेट हुआ है दैट विल बी टेकन फ्रॉम दिस कैचर केविटी. बराबर जो एम्पलीफाइड आउटपुट हमें यहां पे मिलेगा विच इज अवर माइक्रोवेव आउटपुट. एंड रिमेनिंग इलेक्ट्रॉन द इलेक्ट्रॉन विल बीम विल बी कलेक्टेड बाय दिस कलेक्टर एंड बीम स्टॉप हियर द बीम स्टॉप करेक्ट ओके. सो दिस इज द वर्किंग ऑफ टू केविटी क्लेस्ट्रॉन हाउ इट विल एम्पलीफाई द माइक्रोवेव सिग्नल्स करेक्ट बाय यूज ऑफ द वेलोसिटी मॉड्यूलेशन करंट मॉड्यूलेशन. सो लेट समराइज दिस एंटायर प्रोसेस. सो फर्स्ट स्टेप क्या है इलेक्ट्रॉन गन विल प्रोड्यूस द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन वो इलेक्ट्रॉन बीम जनरेट करेगा. फिर बाद में क्या होता है बंचिंग ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज टेकन प्लेस एट द बंचर केविटी बाय यूज ऑफ द वेलोसिटी मॉड्यूलेशन. सो बंचिंग प्रोसेस स्टार्ट एट द बंचर केविटी वेर द स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन इज मॉड्यूलेटेड एंड इलेक्ट्रॉन्स अराइव इन बंचेस एट द कैचर केविटी. कैचर केविटी बंच इलेक्ट्रॉन का बंच आएगा एंड दिस बंचेस ऑफ इलेक्ट्रॉन अल्टीमेटली क्या करेगा दे विल एक्साइट माइक्रोवेव्स इन द आउटपुट केविटी ओके. वो ऑसिलेशन प्रोड्यूस करा जिसको हम बोलेंगे माइक्रोवेव्स ओके. और ये जो फील्ड जनरेट हुई है माइक्रोवेव फील्ड जनरेट हुई है उसको इलेक्ट्रॉन उसकी काइनेटिक एनर्जी दे देगा. सो इलेक्ट्रॉन विल गिव देयर काइनेटिक एनर्जी टू द फील्ड प्रेजेंट इन द कैचर केविटी ओके. एंड वी विल गेट एम्पलीफाइड आउटपुट सिग्नल एट द कैचर केविटी ओके. एंड रिमेनिंग द लास्ट एट द लास्ट द इलेक्ट्रॉन्स बीम द इलेक्ट्रॉन्स आर एब्जॉर्ब बाय द कलेक्टर एंड बीम स्टॉप ओके. सो इन दिस वे बाय प्रोसेस ऑफ वेलोसिटी मॉड्यूलेशन एंड करंट मॉड्यूलेशन द एम्पलीफिकेशन ऑफ द माइक्रो सिग्नल इज टेकन प्लेस इन साइड द टू केविटी क्लाइस्ट्रॉन. नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट द स्पेसिफिकेशन ऑफ दिस टू केविटी क्लाइस्ट्रॉन एंड सम एप्लीकेशन ऑफ दिस टू केविटी क्लाइस्ट्रॉन. सो द फ्रीक्वेंसी रेंज और ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस टू केविटी क्लाइस्ट्रॉन is typically 250 megahertz to 100 gigahertz okay and 60 gigahertz nominal hai. Power ki baat kare so it will produce 10 kilowatt to 500 kilowatt continuous wave power and 30 milliwatt pulse power. Power gain is 15 db to 70 db 60 db is nominal and bandwidth ki hum baat kare to uski bandwidth limited hai okay 10 to 16 megahertz generally used in the fixed frequency application. Noise figure ki baat kare that is noise figure is around 15 to 20 dB okay and uski efficiency ki baat kare then theoretical efficiency is 50% and normally it is 30 to 40% okay. So these are the some typical specification of 2 kVT klystron. Now if we look at about the applications where this 2 kVT klystron is used then it is used as a amplifier as we mentioned it will be used as a medium high and very high power amplifier in ultra high frequency and microwave range for either continuous or pulsed operation. In satellite station in the transmitter it is used as a power amplifier and in TV transmitter UHF TV transmitter it is used as a amplifier okay. So I hope ki aaj ke lecture mein jo humne discuss kiya about the 2 kVT klystron construction and working wo aapko samajh mein aa gaya hoga. Let's stop here. We'll discuss about the
reflect klystron in our next video lecture. Thank you very much.